तो दोस्तों ये वीडियो अगर आया था देखिए भाई बहुत प्यारी वीडियो है भाई, देख सकते हो अपना साथी फंस गया अंदर। देखिए भाई कैसे निकाला गया यार, देखो दीवार एक साथ चिपक रहे भाई, क्या पता अंदर फंस गया। ओ भाई ये भी अंदर चला गया भाई। यार दोस्ती हो तो ऐसे हो गाइस, अपना बेस्ट फ्रेंड कैसे है भाई, देखना भाई बेस्ट फ्रेंड हो तो ऐसे ही हो भाई। और चैनल को सब्सक्राइब करें गाइस, और अपने बेस्ट फ्रेंड को ये वीडियो भेजें पक्का, और शेयर करें। तो भाई दोस्त हो तो ऐसे हो भाई, हर सिचुएशन में अपना साथ देगा भाई, ऐसे होता है रियल दोस्त। तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना भाई, और सपोर्ट करें भाई, शेयर करें, लाइक करें भाई।